Hey guys, welcome to EduTech Hub, an easy way to learn. This is the session for mechanical engineering. This is the first class for machine tool and machining. In today's class, we will discuss about basic machining process. Generally, for the basic machining process, we have two types of tools, single point cutting tool and multi point cutting tool. Single point cutting tools are used in shaping, planing, grooving, turning and facing. Multi-point cutting tools are used in drilling, milling, grinding and broaching. There will be a direct question will be asked in your examination, what are the single point cutting tool and what are the multi-point cutting tool. I have already discussed about these single point cutting tools geometry in my previous lectures. The angles used in single point cutting tools like rake, side rake angle, back rake angle, side clearance angle. Machining time. What is the formula for machining time? Tm equals to Le upon Fn, where Le is known as effective length of workpiece in mm. Effective length of workpiece in mm. We will discuss further about what is the effective length, and F is known as the feed rate. The value of feed rate will be in mm, unit will be in mm per minute. Feed rate, it is the distance transferred per revolutions. It is the distance traveled or transversed per revolutions, where n is the rotation per minute. Formula for the cutting speed will be v is velocity will be known as pi dn upon 1000, where diameter will be in mm and n will be in rotation per minute. So velocity will be in mm per minute. Here I have written one formula, capital N, rotation per minute will be v multiplied by 10 raised to power 3 divided by pi di. Di is known as diameter, initial diameter. I will explain you why I write di here. First of all, I will discuss about what is turning and what is boring. Turning, it is the method of decreasing the diameter. It is the method of decreasing the diameter. It means this is an external machining process. Turning is an external machining process. Sorry for the here. D final for the turning here. D final will be equals to D initial minus 2 multiply by D. 2 multiply by D, where D is the depth of cut. What is the depth of cut? It is the penetration of tool in the workpiece, always expressed in mm, unit. Boring will be, it is an internal machining process in which diameter of any hole will be increases. Boring, it is an internal machining process, and turning, it is an external machining process. Here they go. Final diameter will be increases. D final equals to D initial plus 2 multiplied by depth of cut. What is the depth of cut? It is the penetration of tool in the workpiece. So, ab yahan ki baat karte hain. Capital N equal to kya hota hai? V multiplied by 10 raised to power 3 divided by pi D initial. So, ab dekhna yahan par, agar main turning ki baat karunga. टर्निंग की अगर मैं बात करूंगा, यहाँ पे तो डी इनिशियल की वैल्यू क्या आएगी? डी मैक्सिमम आ जाएगी यहाँ पे, क्योंकि जनरली टर्निंग के अंदर क्या होता है, जैसे ही मैं टर्निंग करूंगा तो उसकी डायमीटर डिक्रीज हो जाएगी ना, तो पहले मैक्सिमम डायमीटर थी ना, तो टर्निंग के अंदर ये याद कर लो कि टर्निंग में मेरे को क्या लेना पड़ेगा, मैक्सिमम डायमीटर। वहीं अगर मैं बोरिंग की बात करूंगा, वहां पे मुझे आरपीएम निकालना है बोरिंग के अंदर, तो मैं उसके लिए वहां पे मिनिमम डायमीटर लूंगा, क्योंकि जनरली जो इनिशियल डायमीटर होती है बोरिंग के लिए वो क्या होती है, छोटी होती ना, इसलिए मैं वहां पे डी आई लूंगा। बस ये याद रखना, कभी ना कभी क्वेश्चन एग्जाम में इस चीज के ऊपर आता ही आता है। अब आता अपने पास में फॉर एन पासेस। फॉर एन पासेस टी एम इज इक्वल टू एल ई अपॉन एफ एन मल्टीप्लाई बाय एन, वेर एन इज आर द नंबर ऑफ पासेस। ठीक है, अब यहां एक टर्म लिखी हुई है, इफ वी गिवन द कैलकुलेशन विल बी स्टेप बाय स्टेप। इसके बारे में हम लोग जब डिटेल में क्लासेस करेंगे तो इसके बारे में आपको डिटेल में बताऊंगा कि ये क्या लिखा हुआ है, कैसे लिखा हुआ और क्यों लिखा हुआ है। मटेरियल रिमूवल रेट, व्हाट इज द मटेरियल रिमूवल रेट? इसके पहले यूनिट देख लो, इसकी यूनिट होती है एमएम क्यूब पर मिनट। अब जनरली एग्जाम में क्या होगा, आप तो बस ये देखो कि आप एमएम क्यूब पर मिनट एग्जाम में किस टाइप से ला सकते हो, किन किन यूनिट्स को मल्टीप्लाई करके जुगाड़ लगाकर आप एमएम क्यूब पर मिनट ला सकते हो। देखो इसका फॉर्मूला होता है MRR equals to FDV, where F is the feed rate, D is the depth of cut, V is the velocity. तो देखो, feed rate आती mm में, और ये भी अगर mm में आ जाएगी, depth of cut,
और वेलोसिटी होती है एमएम पर सेकेंड। सो ओवरऑल एमएम पर मिनट में होगी तो एमएम पर मिनट आ जाएगी, तो ओवरऑल क्या एमएम पर क्यूब पर मिनट मल्टीप्लाई बाय 10^3 अगर होता है वो आप देख लो यहाँ पे एमएम में आ रहा है मिनट में आ रहा है क्या लेना आपको तो चेक कर लेना डायमीटर में। अब इसका एक और फॉर्मूला होता है, ये काफी एक अलग से फॉर्मूला है, तो इसकी वैल्यू होती है पाई बाय 4d इनिशियल स्क्वायर माइनस d फाइनल स्क्वायर मल्टीप्लाई बाय एक्सियल स्पीड। देखो सर क्या होता है कि अगर मैं किसी भी होलो सिलेंडर मेरे पास में है ना, होलो सिलेंडर है इसके अंदर अगर मैं मशीनिंग कर रहा हूँ बोरिंग कर रहा हूँ तो क्या होगा इसकी डी फाइनल अगर निकालना मुझे या डी इनिशियल निकालना है तो होलो सिलेंडर के लिए मैं ये वाला फॉर्मूला यूज में लूंगा कि कितना मैंने मटेरियल एरिया क्रॉस सेक्शन एरिया तो कितना मूव किया मैंने या फिर कितना रिमूव किया है मल्टीप्लाई बाय दैट एक्सियल स्पीड। व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एक्सियल स्पीड, वैल्यू ऑफ एक्सियल स्पीड विल बी एफ मल्टीप्लाई बाय एन वेयर एफ इज द फीड एंड एन इज द रोटेशन पर मिनट। सो द वैल्यू ऑफ एक्सियल फीड द यूनिट फॉर दिस विल बी एमएम पर मिनट। बस केवल एग्जाम में मैं कह रहा हूं ना, बस केवल ये याद रखो कि इसकी यूनिट को रट लो एक बार कि यार कि एक्सियल स्पीड की यूनिट क्या होती है, एमआरआर की यूनिट क्या होती है। इससे क्या होगा कि आपको एक आइडिया हो जाएगा कि सर मुझे किस टाइप से जुगाड़ करके कैसा एक निकालना है फॉर्मूला निकालना है। अब आता है अपने पास एक कटिंग पावर की फॉर्मूला, कटिंग पावर इक्वल टू एफ सी मल्टीप्लाई बाय वी, जहां देखो एफ सी क्या होता है कटिंग फोर्स या फिर इसको मैं टेंजेंशियल कंपोनेंट ऑफ फोर्स भी कहता हूं, क्या कहता हूं टेंजेंशियल कंपोनेंट ऑफ फोर्स। एंड वी क्या आपके पास है पेरिफेरल वेलोसिटी और टेंजेंशियल वेलोसिटी। देखो अब ये याद रखना कि एफ सी और वी मतलब जो कटिंग फोर्स है और वी है दोनों की डायरेक्शन सेम डायरेक्शन में होने चाहिए। देखो दोनों टेंजेंशियल कंपोनेंट ही आ रहे हैं ना तो दोनों टेंजेंशियल डायरेक्शन में ही होने चाहिए। अब रोलिंग में आपको मैंने प्रीवियस क्लास में बताया था कि रोलिंग के अंदर रोलिंग पावर की वैल्यू क्या होती है 2t ओमेगा होती है। देखो वहां 2 क्यों लगवाया था मैंने, क्योंकि वहां पे दो रोलर होते हैं इसलिए वहां पे 2 से मल्टीप्लाई किया था। समझ में आ रही ना बात। अब देखो क्या होता है सिलेंड्रिकल टर्निंग, टर्निंग के अंदर क्या होता है अपने को जो भी एक्सटर्नल डायमीटर है, टर्निंग में क्या होगा अपने पास में कोई भी एक डायमीटर है उसकी मैं एक्सटर्नल मशीनिंग, ये मैंने पहले बता दिया टर्निंग क्या होती है एक्सटर्नल मशीनिंग होती है। अगर ये एक्सटर्नल मशीनिंग है मेरे पास में तो इसकी डायमीटर को डिक्रीज करूंगा मैं करूंगा ना, तो इसमें क्या होता है एक्सियल फीड शुड बी रिक्वायर्ड। इसमें सपोज करो कि आपको कोई भी एक ये सिलेंड्रिकल वर्क पीस है इसकी मुझे टर्निंग करनी है तो एक्सियल वर्क फीड देनी पड़ेगी मेरे को। याद रखना सिलेंडर टर्निंग के अंदर मुझे क्या करना है उसकी एक्सियल फीड देनी पड़ेगी। अब वहीं अगर सपोज करो फेसिंग की बात आती है, वहीं अगर फेसिंग की बात आती है तो फेसिंग क्या होती है जनरली जो टर्निंग करूंगा मैं यहां इस वाले सरफेस के ऊपर मुझे टर्निंग करनी पड़ेगी, दिख रहा है। अब वहीं अगर मैं फेसिंग की बात आएगी, किसकी आएगी फेसिंग की बात, तो मुझे जो एक फेस है ना ये फेस इसके ऊपर मुझे मशीनिंग करनी है तो मेरा मशीनिंग सरफेस क्या हो जाएगी ये फेस हो जाएगी, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे डायमीटर है ना फेस के ऊपर, यहां पर अगर टर्निंग आएगा तो एल ई की जगह क्या आएगा लेंथ आ जाएगी इसकी ओवरऑल, क्योंकि ये एक्सियली फीड दे रहा हूं ना। अब वहीं अगर मैं फेसिंग की बात करूंगा तो मैं उसमें रेडियली फीड दूंगा, ये याद रख लो टर्निंग के अंदर तो मुझे एक्सियली फीड देनी है और फेसिंग के अंदर मुझे रेडियल फीड देनी है। अब तो फिर इसके लिए टीएम की वैल्यू आएगी एल ई अपॉन एफ एन, तो एल ई की जगह क्या आ जाएगा आपके पास डी बाय 2 और एफ एन की जगह एक्सियल फीड तो एफ एन आपके पास में है ही है। अब देखो बात आती है अपने पास टर्निंग की, तो टर्निंग अपने पास में दो टाइप से करता हूं, एक तो मैं एक तो होती है नॉर्मल टेपर टर्निंग, एक होती है टेपर टर्निंग बाय टेल स्टॉक ऑफसेट मेथड। कौन सा टेल स्टॉक ऑफसेट मेथड, ठीक है। अब आती है टेपर टर्निंग की बात, तो टेपर टर्निंग में क्या होता है दो टाइप की फीड दी जाती है, एक तो होती है रेडियल फीड होती है, ये यहाँ पे ए है ना ये याद रखना, यहाँ पे ओ नहीं है ये प्रिंटिंग मिस्टेक है ये ए है यहाँ पे। एक तो होती है एक्सियल फीड, एक होती है आपके पास में रेडियल फीड, समझ रहे हो। देखो एक्सियल फीड किसके अंदर, तो नॉर्मल सिलेंड्रिकल टर्निंग थी उसमें तो आपने क्या किया था एक्सियल फीड दिया था, फेसिंग के अंदर आपने क्या दिया था रेडियल फीड। अब मैं अगर टेपर टर्निंग की बात करूंगा तो उसमें मुझे एक्सियल फीड भी देनी पड़ेगी और रेडियल फीड भी देनी पड़ेगी, ठीक है। तो इसके लिए फीड का कंपोनेंट क्या आ जाएगा मेरे पास में, दोनों का रिजल्टेंट आ जाएगा, इट मींस स्मॉल एफ विल बी हियर, ठीक है। अब देखो यही होती है मेरे पास टेपर टर्निंग नॉर्मल, ये अपने पास में एक टेपर टर्निंग की बात आती है तो, ठीक है। अब इसमें देखो जनरली क्या होता है दो टाइप की डायमीटर होती है, दो टाइप की यहाँ पे डायमीटर होती है, दो टाइप की डायमीटर, ये तो डी इनिशियल बोल दूंगा मैं, ये तो क्या है डी मिनिमम हो जाएगी, ये हो जाएगी मेरे पास डी मैक्सिमम हो जाएगी, ठीक है। और जो ये एक्स है इस एक्स वैल्यू को मैं क्या बोलता हूँ ऑफसेट बोलता हूँ, याद रखना इस एक्स को मैं क्या बोलता हूँ ऑफसेट बोलता हूँ, ये बात हमेशा याद रखना कि एक्स को क्या मैं बोलता हूँ ऑफसेट बोलता हूँ। या फिर अगर मैं टेल स्टॉक की बात करूंगा तो इसमें बोलूंगा
टेल स्टॉक सेट ओवर, क्या बोलूंगा, टेल स्टॉक सेट ओवर, वहां पे अगली बार में वो डिस्कस करेंगे, पहले इसकी बात कर लेते हैं। तो यहां पे अगर मैं ऑफसेट की, देखो या तो फिर इस ऑफसेट की वैल्यू गिवन होगी यहां पर देखो आपको, और अल्फा को क्या बोलते हैं अपन लोग, अल्फा होता है टेपर एंगल और इंक्लूड एंगल। यहां पर ये ओवरऑल है, ये टोटल अल्फा है, तो ये वाली वैल्यू अल्फा बाय 2 हो जाएगी ना, तो यहां पर होता है टेन अल्फा बाय 2। ज्योमेट्री पता आपको, देखो यहां पर ये ट्राइंगल दिख रहा है ना, ये ट्राइंगल दिख रहा है, तो टेन अल्फा बाय 2 की वैल्यू क्या, टेन अल्फा बाय 2 होगा यहां पर। टेन अल्फा बाय 2 की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक्स अपॉन लेंथ ऑफ टर्न्ड, लेंथ ऑफ टर्न्ड वर्क पीस या फिर टर्निंग बोल दो। ये अपने पास से देखो, ये लेंथ दिख रही है आपके पास में, दिख रही है ये आपके पास में, देखो बेस दिख रहा है और ये परपेंडिकुलर आ जाएगा, यही तो है एक्स की वैल्यू, ये वाली जो वैल्यू है यही तो है एक्स, जिसको मैं ऑफसेट बोल रहा हूँ। तो या तो फिर आपको ऑफसेट की वैल्यू दे देगा या फिर अल्फा बाय 2 की वैल्यू देगा, जिसकी भी वैल्यू दे देगा वो, तो वहां पे आप पुट करके टेन अल्फा बाय इक्वल टू एक्स अपॉन एल टी, काफी मतलब कि फेमस फॉर्मूला है, इसके ऊपर बेस्ड काफी क्वेश्चन आ जाते हैं नॉर्मली, और इजी चीज है, काफी ज्यादा हार्ड नहीं है। तो अल्फा की वैल्यू 2 टेन इनवर्स डी मैक्स माइनस डी मिनिमम डिवाइड बाय ट्वाइस ऑफ लेंथ ऑफ टर्न्ड शाफ्ट हो जाएगी। वहीं अगर मैं टेपर टर्निंग बाय सेट टेल स्टॉक ऑफसेट मेथड की अगर मैं बात करूंगा, देखो उसमें टेल स्टॉक ऑफसेट मेथड में और इसमें क्या डिफरेंस रहता है कि इसमें जो आपका हेड स्टॉक, यहां पर हेड स्टॉक और टेल स्टॉक दोनों बिल्कुल इंक्लाइंड रहते हैं, बिल्कुल इंक्लाइंड मतलब बिल्कुल स्ट्रेट लाइन के ऊपर रहते हैं, लेकिन यहां पर क्या होगा, ये देखो ये हेड स्टॉक आ रहा है आपके पास, देखो ये हेड स्टॉक है और यहाँ पर टेल स्टॉक है, देखो दोनों के बीच में एक एंगल दे रखा है, और ये एंगल कितना देना है, जितना मुझे टेपर देना उसका जस्ट हाफ एंगल इन दोनों के बीच में होना चाहिए, ये बात हमेशा याद रखना। जितना मुझे टेपर प्रोवाइड करना, सपोज करो कि मुझे यहाँ पे 60 डिग्री का टेपर प्रोवाइड करना, तो मुझे यहाँ पे दोनों के बीच में कितना का एंगल रहेगा, टेल स्टॉक के सेंटर और हेड स्टॉक के सेंटर के बीच में 30 डिग्री का एंगल होना चाहिए। तो हमेशा ये बात याद रखो, द सेंट्रल लेंथ एक्सिस अलोंग द वर्टिकल प्लेन सच दैट द ऑफसेट एंगल इज 1.5 द टेपर एंगल रिक्वायर्ड, ये बात हमेशा याद रखना, ठीक है। इसके अंदर भी देखो नॉर्मल है, यहाँ साइन वाला फॉर्मूला लगेगा, साइन रूल लग जाएगा, साइन अल्फा बाय 2 इक्वल टू एक्स अपॉन लेंथ ऑफ वर्क पीस आएगा, यहाँ ध्यान रखना, यहाँ पर लेंथ ऑफ टेपर था ना, यहाँ ओवरऑल लेंथ ऑफ वर्क पीस आएगा, क्यों, देखो ये ज्योमेट्री से देखो ये ऐसे इंक्लाइंड जा रहा है, तो ये लेंथ ऑफ वर्क पीस आ रही है, और ये अल्फा बाय 2 तो मैंने प्रोवाइड करवा रखा है, और ये इसका एक्स कॉम्पोनेंट आ गया, तो देखो ये क्या अपने पास लेंथ है और ये x कॉम्पोनेंट आ गया, ठीक है। और साइन का रूल आपको पता है, लाल का पता होगा, या फिर हिंदुस्तान हरा भरा पाकिस्तान भूखा प्यासा पता होगा ना, तो लाल कक्का के थ्रू हम लोग साइन अल्फा बाय 2 इक्वल टू एक्स अपॉन लेंथ ऑफ वर्क पीस निकाल लेना, जहां एल डब्ल्यू क्या है, लेंथ ऑफ वर्क पीस, एल टी क्या है, लेंथ ऑफ टेपर, एल टी यहां यूज में आ रहा है लेंथ ऑफ वर्क पीस, बस के लिए ध्यान रखो हमेशा, यहां लेंथ ऑफ वर्क पीस आता है ना कि लेंथ ऑफ टेपर आता है, बस ये ध्यान रखना। एग्जामिनर आपको कंफ्यूजन में डालने के लिए यहां लेंथ ऑफ वर्क टेपर भी देगा, लेकिन आपको यहाँ टेल स्टॉक में याद रखना कि लेंथ ऑफ वर्क पीस ही लेना है। अब आता है देखो स्पीड सिलेक्शन। जनरली स्पीड सिलेक्शन होता क्या है, इसमें क्या होता है कि अगर ऑटोमोबाइल या फिर गियर बॉक्स में, उसमें मेरे को डिफरेंट डिफरेंट स्पीड लेनी है, या डिफरेंट डिफरेंट स्पीड के लिए, तो फिर ये मेरे को फॉर्मूला यूज में लेना पड़ेगा वहां पे गियर बॉक्स के अंदर। और ये जनरली देखो एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन भी आ जाता है कि स्पीड रेशियो किसके अंदर डिवाइड होता है, तो वो क्या होता है, एपी के अंदर, अर्थमेटिक प्रोग्रेस, सॉरी ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन जीपी के अंदर डिवाइड रहता है। देखो यहां दिख रहा होगा एन मैक्स अपॉन एन मिनिमम की वैल्यू क्या है, आर की पावर एन माइनस वन, जहां आर क्या है, आर इज द रेशियो ऑफ एन मिनिमम अपॉन एन मैक्सिमम, मतलब कि फर्स्ट अपॉन सेकंड, जो कंसिक्वेंटली जो स्पीड्स है एन वन अपॉन एन टू, उनका जो रेशियो है दैट इज नोन एज आर, ये बात हमेशा याद रखना, ठीक है। आर की वैल्यू ग्रेटर देन देखो एन मैक्सिमम अपॉन एन मिनिमम हो जाएगा, या फिर मतलब कि जो ज्यादा वैल्यू कंसिक्वेंटली जो वैल्यूज आ रही है ना, सपोज करो देखो यहाँ पे एन वन आ रही है, एन टू आ रही है, एन थ्री आ रही है, तो इन दोनों का जो रेशियो दैट इज नोन एज आर, इन दोनों का जो रेशियो दैट इज नोन एज आर। अब देखो ये और ये फर्स्ट और थर्ड ये किस में रहेगी, जीपी में रहेगी, एन मैक्स अपॉन एन मिनिमम की पावर आर की पावर एन माइनस वन। देखो एक बात याद रखो यहां पर क्या है कि जो ये स्पीड रेंज रेशियो, इसको मैं क्या बोलता हूं, स्पीड रेंज रेशियो, एन मैक्स अपॉन एन मिनिमम, इट इज नोन एज स्पीड रेंज रेशियो की वैल्यू। देखो एन होता है क्या है, ये बात सुनो मेरे को, आरपीएम क्या लिखता हूं मैं, पाई डी एन अपॉन 60 लिखता हूं ना मैं, पाई डी एन अपॉन 60, ठीक है। यहां ऊपर तो क्या आता है, डायमीटर आता है, और वी क्या होता है, वी इक्वल टू क्या होता है, पाई डी एन अपॉन 60 होता है ना, वी इक्वल टू क्या होता है, पाई डी एन अपॉन 60। तो जहां वेलोसिटी इज प्रपोर्शनल टू द डायमीटर एंड आरपीएम, तो आरपीएम क्या हो जाएगा,
आरपीएम इज प्रोपोर्शनल टू द वेलोसिटी, प्रोपोर्शनल टू द वेलोसिटी एंड इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू डायमीटर। तो अगर मुझे ऊपर मैक्सिमम चाहिए, सुनते रहना, ये चीज बता रहा हूँ फॉर्मूला कहाँ से आया वो चीज बता रहा हूँ, ताकि कन्फ्यूजन एग्जाम में क्या होता है, हम लोग जनरली कन्फ्यूजन में रह जाते हैं यार कि ये फॉर्मूला कहाँ से आ गया, अरे फॉर्मूला कहाँ से नहीं आया। तो एन मैक्स अपॉन एन मिनिमम की वैल्यू वी मैक्स मल्टीप्लाई बाय डी मैक्स अपॉन वी मिनिमम मल्टीप्लाई बाय डी मिनिमम कहाँ से आई ये बता रहा हूँ। आरपीएम जनरली क्या होता है, वेलोसिटी के तो प्रोपोर्शनल होगा अपने पास में, v इक्वल टू पाई डी एन अपॉन 60 होता है ना, और डायमीटर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल। तो मुझे ऊपर मैक्सिमम लेना है तो देखो वेलोसिटी तो मैक्सिमम आ जाएगी और यहाँ डायमीटर मिनिमम आ जाएगी, वहीं देखो नीचे की साइड मिनिमम लेना तो वेलोसिटी मिनिमम ले लो, डायमीटर मैक्सिमम ले लो। समझो आगे बात कहाँ से आया ये बिल्कुल। अब आती है देखो थ्रेड मैन्युफैक्चरिंग, ये एक एग्जाम मैंने नॉर्मली यहाँ पे देखो एक ये डायग्राम है अपने पास में, ये डायरेक्ट अपने पास थ्रेड मैन्युफैक्चरिंग, ये थ्रेडिंग टूल है, अलग अलग टाइप के टूल यूज में लेके ये थ्रेड मैन्युफैक्चरिंग। देखो इससे क्या होता है, एक्सटर्नल थ्रेड कैन बी प्रोड्यूस बाय थ्रेड चेजिंग बाय स्विस ऑटोमेट लैथ। देखो ये एक सबसे परफेक्ट मेथड होता है एक्सटर्नल थ्रेड को प्रोड्यूस करने के लिए, स्विस ऑटोमेट जो लेथ होती है उसके ऊपर बनानी। एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि एक्सटर्नल थ्रेड कैन बी प्रोड्यूस इजीली प्रोड्यूस और परफेक्टली प्रोड्यूस बाय, हाई क्वालिटी भी होती है उससे जो भी प्रोड्यूस करते हैं हम लोग, किसके ऊपर प्रोड्यूस करते हैं, स्विस ऑटोमेट लेथ के ऊपर। थ्रेडिंग के लिए टीएम इक्वल टू एल ई अपॉन एफ एन, ये मुझे पता है, एल ई क्या इफेक्टिव लेंथ, एफ क्या है फीड, ठीक है, और एन क्या है आरपीएम। अगर वो आपको सुनना, अगर वो आपको एक्सियल फीड दे देवे, एक्सियल फीड दे देवे, तब आपको आरपीएम से मल्टीप्लाई नहीं करना, ये बात हमेशा याद रखना। एक्सियल फीड देगा तब आरपीएम से मल्टीप्लाई मत करना वहां पे, हमेशा फीड की वैल्यू देखो एमएम में देगा आपको पास में, एमएम पर रिवोल्यूशन में देगा और रिवोल्यूशन पर मिनट पे। तो एक्सियल फीड होगी तो उसकी मतलब यूनिट क्या होगी आपके पास, एमएम पर सेकंड होगी। तो यूनिट के ऊपर खेल, ये यूनिट का खेल है भाई, यहाँ पे यूनिट का खेल है। अगर यूनिट को आपने परफेक्ट से चेंज करना देख लिया है, फिर यूनिट को अच्छे से आपने देख लिया है, तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। अब बात है देखो, फॉर अ सिंगल स्टार्ट फीड इक्वल्स टू 1 पी, पी क्या है यहाँ पे पिच, फॉर अ डबल स्टार्ट फीड इक्वल टू 2 पी, फॉर अ ट्रिपल स्टार्ट एफ इक्वल टू 3 पी। अब देखो अगली ये बात अपने आप पास आती है, टूल सेटिंग एरर। टूल सेटिंग एरर होती क्या एक्चुअल में देखो, पहली बात तो मेरी बात सुनो, टूल की मैंने आपको ज्योमेट्री लास्ट क्लास में बता रखी है, ठीक है। ये देखो ये एक टाइप का टूल बता रखा मैंने यहाँ पे, क्या बता रहा है, ये एक टाइप का टूल बता रखा है, ये बैक रेकल बंदा बता रखा है, ये फ्रंट रिलीफ एंगल बोल दो या फिर इसको एंड क्लियरेंस एंगल भी बोल दो, ठीक है, फ्रंट रिलीफ या फिर एंड क्लियरेंस एंगल बोल दो यहाँ पे। तो बैक रेक एंगल के लिए मैंने आपको बताया रखा है कि अगर पॉजिटिव होगा तो वो अवे फ्रॉम द सरफेस चिपका रिमूव करेगा, और निगेटिव होगा तो टूवर्ड्स द सरफेस। बैक रेक एंगल जितना ज्यादा होगा चिप फ्लो उतना ही इजिली चिप फ्लो होगा, और मेरी बात सुनना, बैक रेक एंगल और टूल लाइफ के बीच में एक ऐसा टाइप का ग्राफ बनता है, यहाँ तो आ जाएगा ऊपर टूल लाइफ, यहाँ आ जाएगा बैक रेक एंगल। तो ये पहले तो टूल लाइफ इंक्रीज होती है, बाद में डिक्रीज होती है, और तो फिर बैक रेक एंगल की वैल्यू होती है 10 डिग्री टू 15 डिग्री, ये बात याद रखो अपने पास में हमेशा। बैक रेक एंगल की वैल्यू क्या होती है, 10 डिग्री से 15 डिग्री के बीच में। टूल लाइफ पहले इंक्रीज होती है फिर डिक्रीज होती है, क्यों होती है, देखो पहले इंक्रीज क्यों होगी, क्योंकि देखो चिप ज्यादा से ज्यादा रिमूव होगी, लेकिन चिप जितनी ज्यादा ज्यादा रिमूव होगी हीट अच्छे से वो कैरी करके चल जाएगी, तो टूल की लाइफ इंक्रीज हो रही। लेकिन देखो भाई यहाँ पे जैसे जैसे बैक रेक एंगल इंक्रीज होगा तो नोज रेडियस तो डिक्रीज होगी ना, तो नोज रेडियस का जब इफेक्ट इंक्रीज होगा तब अपने वैसे टूल लाइफ डिक्रीज होने लग जाएगी। वहीं देखो डक्टाइल के लिए पॉजिटिव बैक रेक एंगल, क्योंकि उसकी स्ट्रेंथ अपने डक्टाइल कम होती है, तो उसके लिए चिप फ्लो अच्छा होना चाहिए, पॉजिटिव बैक रेक एंगल ले लो। हार्ड के लिए निगेटिव बैक रेक एंगल, ये मैंने सब आपको डायग्राम के थ्रू अच्छे से बता रखा है, जो अपने प्रीवियस क्लासेस थी उसके अंदर बता रखा है, एक बार देख लेना चेक कर लेना। मीडियम के लिए बैक रेक एंगल की वैल्यू होती है 0 डिग्री। बैक रेक एंगल अगर इंक्रीज होगा तो लिप एंगल, ये मैंने बता रखा आपको, या नोज रेडियस अपने वजह से डिक्रीज होगी, उसकी वजह से ये फर्दर आपके टूल लाइफ डिक्रीज हो जाती है। अब आता है देखो टूल सेटिंग एरर। टूल सेटिंग एरर होता क्या एक्चुअल में, कि मैं सपोज करो ये मेरा वर्क पीस है, दिस इज माई वर्क पीस, और अगर मैं यहाँ पर इसकी मशीनिंग करना है तो अगर मैं इसको परफेक्ट सेंट्रली, इसको मैं सिमेट्रिक बोलूंगा, ये वाली चीज हम लोग जब मिलिंग पढ़ेंगे मिलिंग के अंदर भी आएगी, तो अगर मैं इसको परफेक्टली यहाँ पे करूंगा ना, परफेक्टली अगर सेटिंग करूंगा तो ये अच्छा रहेगा। लेकिन हाँ, अगर या तो फिर मैंने इसको ऑफसेट कर दिया निगेटिव डायरेक्शन में, या फिर ऑफसेट कर दिया ऊपर अपर डायरेक्शन में, या फिर पॉजिटिव डायरेक्शन में, तब वहां पर कुछ ना कुछ मुझे दिक्कत आएगी। अब दिक्कत क्या आएगी वो बताता हूँ। देखो पहले इस सेकेंड केस की बात करते हैं, सेकेंड केस में क्या होता है अपने पास में, देखो कि अगर मैंने परफेक्ट सिमेट्रिक अगर इसको सेटिंग किया है, तो यहां से अगर देखो
ये देखो कि जो ये सेंटर है यहां से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करो आप तुम, ठीक है। ये क्या है मेरे पास में, इफेक्टिव बैक क्रैक एंगल। तो अल्फा इफेक्टिव इक्वल टू अल्फा एक्चुअल, ये देखना है कि यहां पर, ठीक है। ये अल्फा एक्चुअल तो यही है और इफेक्टिव भी यही है। यहां पे मैं देखो क्लियरेंस एंगल, एंड क्लियरेंस एंगल की बात करूंगा, तो ये भी यहां से एक टेंजेंट ड्रॉ कर दो इसके यहां पे, तो ये वाला एंगल जो दिख रहा है ये सी इफेक्टिव करो सी एक्चुअल, बात सुनना है पहले, है ना। ये फॉर्मूला के बाद में बात करेंगे। अब यहां अगर मैं टूल हाई की बात करूं या फिर टूल अगर अपर डायरेक्शन में होगा, तो यहां से पहले तो एक मिडल से लाइन ड्रॉ करो, किया है तो ये क्या आ रहा आपके पास में, ये आ रहा इफेक्टिव अल्फा, इफेक्टिव रेक एंगल, ये वाली चीज। और एक्चुअल में रेक एंगल कितना है आपने पास में, एक्चुअल में तो देखो यही है ना, एक्चुअली तो यही है ना रेक एंगल, तो एक्चुअल रेक एंगल इज लेस देन इफेक्टिव रेक एंगल। वहीं अगर मैं सी इफेक्टिव मतलब एंड कटिंग एज एंगल की बात आती है, तो यहां से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करो, ये आ रहा मेरे पास में क्या, अगर ये मैं स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करूंगा तो सी एक्चुअल यही है ना, यहां से अगर मैंने स्ट्रेट लाइन ड्रॉ किया है तो ये क्या मेरे पास है सी एक्चुअल, तो एक्चुअल सी विल बी, एक्चुअल सी विल बी ग्रेटर देन इफेक्टिव, ये इफेक्टिव, इफेक्टिव मैंने क्या किया था, यही किया था ना, तो ये वाला क्या है मेरे पास इफेक्टिव, तो इफेक्टिव की वैल्यू लेस देन एक्चुअल, समझ में आया क्या। या तो फिर अगर इसको नहीं देखना मत देखो मेरे भाई, आप केवल अल्फा को देख लो, उसका जस्ट अपोजिट सी के अंदर डाल देना, बात खत्म, ज्यादा कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करना अपने आप में। अल्फा को देख लो, सी को अपने आप जस्ट अपोजिट कर देना। इस वाले में देखते देखो लो के अंदर, सुनना क्या होता है, मैं यहां से मुझे क्या करना, परपेंडिकुलर ड्रॉ करना, यहां से इसके ऊपर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया आपने, ठीक है। और ये देखो, और ये मेरे पास में क्या है अल्फा इफेक्टिव, ये तो अल्फा एक्चुअल आया था मेरे पास में, दिख रहा है, और ये देखो ये इफेक्टिव आया, तो ये तो यहां से अगर मैं करूंगा ना ये इसके अंदर चल जाएगा, ये तो निगेटिव चल गया लेकिन ये इसके अंदर चल जाएगा, तो यहां पर ये क्या हुआ अल्फा एक्चुअल, अल्फा इफेक्टिव इज लेस देन अल्फा एक्चुअल, समझ में आ रही है अल्फा के लिए। देखो इफेक्टिव यहां पर तो लेस देन हुआ ना, छोटा आ गया ना एज कंपेयर टू एक्चुअल, यहां पर देखो एज कंपेयर टू एक्चुअल इफेक्टिव ऊपर चल गया, तो वो एक्स्ट्रा वैल्यू आ गई आपके पास में, समझ गए बात को। अब आता है अपने पास में सी की वैल्यू जस्ट अपोजिट कर दो, कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करना आपने, वो सी की वैल्यू जस्ट अपोजिट कर दो, अपने आप समझ में आ जाएगी बात, और जब डिटेल क्लास होगी उसमें अच्छे से बताऊंगा मैं इसको आपको, है ना। साइन थीटा इक्वल्स टू एक्स अपॉन आर, जहां एक्स क्या है ऑफसेट है, मेरी बात सुनना यहां पर भाई, ये वाली बात सुनना कि यहां पर अब सपोज करो मैं ऑफसेट की बात करता हूं, ये मुझे ऑफसेट दिख रहा है, यही तो है ऑफसेट, कितना चला मैं, यही तो है मेरा ऑफसेट, और यहां पर ये अगर ट्राइंगल ड्रॉ करता हूं तो ये वाला एंगल क्या है थीटा, टूल सेटिंग ओवर है, ये थीटा की वैल्यू है, ये एक्स है और ये रेडियस आर गिवन है आपके पास में, तो साइन थीटा इक्वल टू एक्स अपॉन आर विद द हेल्प ऑफ ज्योमेट्री। अब आता अपने पास देखो ब्रॉचिंग की बात आती है, ब्रोचिंग क्या होता है इंटरनल एंड एक्सटर्नल मशीनिंग प्रोसेस, ब्रोचिंग होता क्या इंटरनल एंड एक्सटर्नल मशीनिंग प्रोसेस। अब देखो ब्रोचिंग में होता क्या, एक टाइप की इस टाइप की प्रैक्टिकल आपको एग्जांपल का फॉर्मूला दिया है, डायग्राम में दिखा रखा है मैंने कि किस टाइप की ब्रोचिंग टूल होते हैं। ब्रोचिंग टूल में तीन टाइप के टूल होते हैं, एक ही ब्रोचर मान लो, एक सिंगल ब्रोच होता है, उसके ऊपर रफ टूथ होते हैं, सेमी फिनिश्ड टूथ होते हैं और फिनिश्ड टूथ होते हैं। हमेशा याद रखना कि डेप्थ ऑफ कट बाय फिनिश्ड टूथ इक्वल्स टू जीरो, ठीक है, डेप्थ ऑफ कट बाय फिनिश्ड टूथ विल बी इक्वल्स टू जीरो। अब देखो कुछ कुछ करेक्टरिस्टिक्स बता देता हूं, क्या क्या होती है इंटरनल एंड एक्सटर्नल मशीनिंग होती है ब्रोचिंग, एक टाइप की इंटरनल भी हो सकती है एक्सटर्नल भी हो सकती है, याद रखते जाना सुनते जाना, है ना। एंड लीस्ट स्पीड ऑपरेशन होता है एक टाइप का, मशीनिंग ऑफ सर्कुलर होल्स के लिए यूज में आता है, कटिंग गियर कटिंग कीवेस के लिए यूज में आता है। अब देखो सर मैंने पहले इतनी देर से मैं बात कर रहा था LE इफेक्टिव लेंथ क्या होता है, अब यहां समझ में आएगा आपको इफेक्टिव लेंथ क्या होता है, एक्चुअल जो लेंथ यूज में आ रही है दैट इज नोन एज इफेक्टिव लेंथ, क्या होता है टी प्लस एल आर प्लस एल एस प्लस एल एफ। टी क्या है थिकनेस ऑफ वर्क पीस, कोई भी एक वर्क पीस है मेरे पास में उसकी कितनी थिकनेस है, सपोज करो ये थिकनेस है उसकी, दिस इज नोन एज थिकनेस। अब आता है लेंथ ऑफ रफ टीथ, लेंथ ऑफ सेमी फिनिश्ड, एट लास्ट आता है फिनिश्ड टीथ, ठीक है। अब देखो लेंथ इक्वल टू क्या होता है पी मल्टीप्लाई बाय एन, जहां एन क्या है मेरी बात सुना, एन है नंबर ऑफ टीथ, एन क्या है नंबर ऑफ टीथ, और पी क्या है देखना, ये ब्रोचिंग टूल होते हैं ना इस टाइप के होते हैं कंटिन्यूअसली, ये देखो यहां पे कंटिन्यूअसली इंक्रीज होती जाती है, जो इनकी ये है ना थ्रेडिंग है ना, थ्रेड की हाइट ये कंटिन्यूअसली इंक्रीज होती जाती है यहां से, ठीक है। पहले स्टार्टिंग में होता है अपने पास में रफ टूथ आ जाते हैं, ये फिनिश टूथ आ जाते हैं, फिर रफ आते हैं और सेमी फिनिश, फिर रफ टूथ आ जाता है। अब ये वाली पिच एक पीक से दूसरी पीक के बीच की जो डिस्टेंस होती है डेट इज नोन एज पिच, समझ रहे हो बात को।
और यहां पर देखो एक टूथ के ऊपर कितनी में हाइट इंक्रीज हो रही है, दैट इज नोन एज स्मॉल एच। ठीक है, राइज पर टूथ इज नोन एज स्मॉल एच। पी क्या है? पिच। एन क्या है? नंबर ऑफ थ्रेड, कितनी थ्रेड आपके पास में है। ठीक है, तो टोटल लेंथ कितनी होगी मेरे पास में, अगर मैं रफ की बात करूंगा तो लेंथ ऑफ रफ इक्वल्स टू पिच मल्टीप्लाई बाय एन ऑफ रफ, नंबर ऑफ रफ टीथ। लेंथ ऑफ सेमी फिनिश के लिए पी मल्टीप्लाई बाय नंबर ऑफ सेमी फिनिश, लेंथ ऑफ फिनिश के लिए पी मल्टीप्लाई बाय नंबर ऑफ सेमी सॉरी पी मल्टीप्लाई नंबर ऑफ फिनिश टीथ। वहीं अगर डेप्थ ऑफ कट अपॉन एच, एच क्या है? एच क्या है? राइस पर टूथ, डेप्थ अपॉन एच मल्टीप्लाई बाय पी। ये भी कर सकते हो आप, एन की जगह एच डी बाय एच लिख दोगे ना। अब ये भी इसको भी परफेक्ट बताऊंगा मैं आपको कैसे क्या आया, अभी नॉर्मली बता दिया है। अब डी इक्वल टू एन मल्टीप्लाई बाय एच, फिनिश टीथ डज नॉट टेक पार्ट इन मेटल रिमूवल प्रोसेस, सो डेप्थ ऑफ कट बाय फिनिश इक्वल टू जीरो, बात याद रखना। ठीक है, ये मैंने आपको पहले बता दिया था। अब आता अपने वैसे देखो शेपिंग प्रोसेस। शेपिंग प्रोसेस क्या होता है कि जनरली देखो विद द हेल्प ऑफ शेपिंग प्रोसेस में आपको पता है क्या होता है अपने वैसे, सिंगल पॉइंट कटिंग टूल। एज मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बता दिया था कि किस किस में कौन वो चीज रट लेना। देखो एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है, किसी ना किसी एग्जाम में नॉर्मली क्वेश्चन आ ही जाता है कि यार ये शेपिंग में किस टाइप का टूल आता है। ये अगर आपने पेपर दिए होंगे तो आपको सब कुछ पता चलेगा। अगर आपने एक भी बार या पांच या सात दो तीन पेपर दिए होंगे ना तो आपको सब कुछ पता चलेगा कि भैया बिना पेपर इसके अलावा बहुत कम कंडीशन आती होती है कि वो आपको पेपर के अंदर पूछेगा। हाँ, आपका बेसिक सही होना चाहिए। अब पता चला बेसिक ही सही नहीं है, ये पूछ रहे हो तो आप उसमें दिक्कत रहेगी आपको, तो बेसिक शुड बी परफेक्ट। शेपिंग के अंदर क्या होता है? वर्क पीस प्रोवाइडेड विद फीड एंड टूल प्रोवाइडेड विद रेसिप्रोकेटिंग मोशन। ये बात याद रखो, शेपिंग के अंदर प्लानिंग के अंदर जस्ट अपोजिट होगा, वो हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे। वर्क पीस प्रोवाइडेड विद फीड एंड टूल इज प्रोवाइडेड विद रेसिप्रोकेटिंग मोशन। ये देखो डायग्राम है, यहाँ पे एक टाइप का टूल लगा रहता है, इस डायग्राम देखें ये टूल लगाता है तो ये अपने पास रेसिप्रोकेटिंग मोशन देती है ऊपर रैम, और यहाँ पे जो वर्क पीस होता है यहाँ पे फिक्स रहता है वर्क पीस अपने पास में, और यहाँ पे इसको फीड मिल जाती है। रेसिप्रोकेटिंग ड्यू टू क्यू आर एम एम एंड फीड मोशन इज ड्यू टू रैचेट एंड पॉल मैकेनिज्म। बिल्कुल सर, रेसिप्रोकेशन जो मोशन होता है वो क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म। इसके लिए हम लोग परफेक्ट बनेंगे जब बात करेंगे हम लोग टॉम के अंदर बात करेंगे, तब वी विल डिस्कस अबाउट दिस इन डिटेल। एंड फीड मोशन विल बी ड्यू टू रैचेट एंड पॉल। डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन आता है अपने पास में, टी एम इक्वल टू बी बाई एफ एन। ये बात हमेशा याद रखना, केवल शेपिंग के अंदर क्या होता है, यहाँ पे बी आती है, विड्थ आती है ना कि लेंथ आती है, यह बात ध्यान रखना। शेपिंग के अंदर क्या होता है, उसकी बी आएगी ना कि लेंथ आएगी। एफ एन तो आपको पता है क्या है, एक्सियल फीट। अब एन क्या है मेरे पास में, स्ट्रोक पर मिनट। ये देखो सर, यहाँ पे एन क्या होता है आपके पास में, स्ट्रोक पर मिनट। एन क्या होता है? स्ट्रोक पर मिनट। पहले क्या था अपने पास में, एन क्या था? रोटेशन पर मिनट था, लेकिन यहां पर क्या होता है? स्ट्रोक पर मिनट होता है। ठीक है, अब देखो एफ क्या होता है, एमएम पर स्ट्रोक। फीड क्या होती है, एमएम पर स्ट्रोक। यहां जो एन की वैल्यू आ रही है उसको हम लोग कैसे डिफाइन करेंगे वो भी बता दूंगा मैं आपको। ठीक है, टाइम पर स्ट्रोक, टाइम पर स्ट्रोक का फॉर्मूला आता है एल अपॉन वी एफ प्लस एल अपॉन वी आर, एल अपॉन वी एफ प्लस एल अपॉन वी आर। जहां एल अपॉन वी एफ को आप कॉमन ले लोगे तो 1 प्लस लेमडा अपॉन 1000 आ जाएगा आपके पास में। ठीक है, जहां हमेशा याद रखना कि लेमडा की वैल्यू हमेशा लेस देन 1 होगी। अगर ग्रेटर देन 1 आ रही है आपके पास लेमडा तो उसका रिवर्स करके आप लेस देन 1 यहां पे पुट करना, हमेशा याद रखना। ठीक है, चाहे वी आर इज ग्रेटर देन वी एफ, ये हमेशा याद रखना। वी आर इज ग्रेटर, तो क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म है तो क्विकली रिटर्न करेगा, तो बिल्कुल सर उसकी जो फॉरवर्ड की होगी अपने पास में वो वेलोसिटी ज्यादा होगी एज कम्पेयर टू रिवर्स की जो वेलोसिटी होगी, और टाइमिंग जो रिवर्स का हो काफी ज्यादा होगा एज कम्पेयर टू फॉरवर्ड का, ये बात ध्यान रखना आपके पास में। एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है इसके ऊपर बेस पे। अब कैपिटल एन वी एफ मल्टीप्लाई इसका रिवर्स कर लोगे तो वी एफ मल्टीप्लाई बाय 10 की पावर 3 अपॉन एल 1 प्लस लेमडा जाएगी। लेमडा बस याद रखना, लेमडा की वैल्यू लेस देन 1 होती है। मेटल रिमूवल रेट होता है एफ डी एन एल, जहां एफ क्या है फीड, डी क्या है डेप्थ ऑफ कट, एन क्या है अब स्ट्रोक पर मिनट, एल क्या है लेंथ ऑफ कट आ जाएगा पास में। वॉल्यूम पर यूनिट टाइम इज नॉन एज मेटल रिमूवल रेट। अब आता है हाइड्रोलिक एंड मैकेनिकल शेपिंग मशीन। ये बात याद रखना कि इन हाइड्रोलिक शेपर मशीन स्पीड रिमेंस कांस्टेंट, इन हाइड्रोलिक शेपर मशीन स्पीड रिमेंस कांस्टेंट थ्रू आउट द स्ट्रोक, बट इन मैकेनिकल शेपर मशीन इट इज मैक्सिमम एट द मिड पॉइंट। ये याद रखो, देखो एक ग्राफ बनाता हूं मैं यहाँ पे हाइड्रोलिक के अंदर और मैकेनिकल के अंदर कंपैरिजन का, एक वी वर्सेस टी ग्राफ बना के बताता हूं मैं आपको क्या होगा। ये मेरे पास में ये यहाँ से थोड़ा सा कर्व आता है ऊपर की साइड से और ये रिटर्न स्ट्रोक हो जाएगा आपके पास में। ठीक है,
ये तो आपका सर हाइड्रोलिक की बात आ रही है, और ये आपके पास में अगर सपोज करो VT कर, अगर मैं किसके लिए बनाऊं, अगर मैं यही मैकेनिकल के लिए बनाऊं तो ये थोड़ा सा ऐसा कर रहा था अपने पास में। देखो यहां पर एक बात सुनना मेरे पास में, हाइड्रोलिक के अंदर हाइड्रोलिक शेपर की बात आ रही है। देखो यहां पर इस सेक्शन के अंदर, ये यहां से लेकर यहां तक इस सेक्शन के अंदर कांस्टेंट है या नहीं है? बिल्कुल। लेकिन यहाँ पर कांस्टेंट कहाँ दिख रहा है? इंक्रीज हो रहा है फिर डिक्रीज हो गया पूरे के अंदर। लेकिन यहाँ पर तो इस सेक्शन में क्रॉस कांस्टेंट है ना, सो हाइड्रोलिक शेपर के अंदर क्या होता है? कांस्टेंट रहता है स्ट्रोक के अंदर। ये फॉरवर्ड स्ट्रोक है, और देखो इसके अंदर फॉरवर्ड स्ट्रोक कितना इतना सा मिल रहा है, इसके अंदर कितना इतना सारा फॉरवर्ड, इतना सारा आपके पास में फॉरवर्ड और इतना सा रिवर्स स्ट्रोक मिल रहा है। अब हाइड्रोलिक शेपर की बात आती है तो मोर कटिंग स्ट्रोक इज ऑब्टेंड इन हाइड्रोलिक शेपर। ये मैकेनिकल के अंदर काफी कम स्ट्रोक मिल रहा है, देखो ना, और यहाँ पे इस एरिया को देखो और इस एरिया को देखो, कम मिल रहा है ना? बिल्कुल। इसके अंदर क्या होती है? मैक्सिमम होती है मिड के ऊपर, लेकिन इसके अंदर यहाँ पे कॉन्स्टेंट रहती है, हमेशा याद रखना, ठीक है? हाइड्रोलिक आर वेरी रिजिड एज कम्पेयर टू मैकेनिकल, ये बात तो आपको पता ही होगी, वहां पे हाइड्रोलिक फोर्स यूज में आ रहे हैं इसलिए, ठीक है? मैकेनिकल शेपर्स आर नॉट टू बी एबल विदस्टैंड हाई एम्पलीट्यूड के अंदर मैकेनिकल शेपर यूज में नहीं ली जाती है भाई, अगर हाई एम्पलीट्यूड हो रहा है तो आपको, ठीक है? अब देखो दो टाइप की जाती है, शेपर तो मैंने बता दिया आपको, अब प्लेनर क्या चीज होती है ये अब मैं अगर आपको बताऊंगा कि प्लेनर क्या होती है, तो प्लेनर में एक्चुअल में क्या होता है आपके पास में कि लार्ज वर्क पीस के लिए प्लेनर यूज में लेते हैं, अगर हैवियर वर्क पीस होगा तो प्लेनर यूज में लूंगा। अब ये बात रखो कि वहां शेपर में था कौन रेसिप्रोकेशन मोशन कर रहा था? टूल कर रहा था, लेकिन प्लेनर के अंदर कौन रेसिप्रोकेशन करेगा आपके पास वर्क पीस? जस्ट जो शेपर था, कंफ्यूजन ज्यादा क्रिएट नहीं करना है, शेपर का था उसका जस्ट अपोजिट कर दो प्लेनर के अंदर, वर्क पीस हमेशा रेसिप्रोकेट करेगा और टूल हमेशा फीड मोशन टूल को प्रोवाइड करवाएंगे, बात खत्म। लार्ज वर्क पीसेस में यूज में लेते हैं। अब बात अपने देखो ड्रिलिंग की बात, ड्रिलिंग मोशन में क्या होता है अपने वैसे दो टाइप के होल होते हैं ड्रिलिंग में, ब्लाइंड होल और थ्रू होल। ब्लाइंड होल क्या होता है अपने वैसे ये देखो कि अगर थ्रू होल होता है, थ्रू होल में तो क्या होता है अपने पास में ये वाला जो फर्स्ट वाला डायग्राम है ये, दिस इज फॉर थ्रू होल। इसमें क्या होता है कि मैं जो लेंथ ऑफ, ये है मेरे पास में लेंथ ऑफ बिट या लेंथ ऑफ कट बोल सकता हूं मैं, ठीक है? और ये थिकनेस है मेरे पास में, ठीक है? इफ एल इज ग्रेटर देन टी, इफ लेंथ ऑफ ट्रेवल बाय बिट इज ग्रेटर देन थिकनेस, तो इसको पार कर जाएगा, ये होल कर जाएगा यहां पर, दिस इज नोन एज थ्रू होल। तो इसके लिए x की वैल्यू थी 0.5d, अगर गिवन नहीं है कंपलसरी अप्रोच तो, मेरी बात सुनना, पहली बात तो ये, अगर गिवन नहीं है तब तो आपको x इक्वल टू 0.5d लेना पड़ेगा। और उसके बाद में अगर मैं इसकी बात करूंगा, अगर ये ब्लाइंड होल है तो यहां पर आपके पास में होल नहीं होगा, इससे इसका मतलब क्या है, लेंथ ट्रेवल बाय बिट इज लेस देन थिकनेस ऑफ वर्क पीस, x की वैल्यू थी 0.3d। डी क्या है आपके पास में? कैपिटल डी है डायमीटर ऑफ बिट। देखो बिट का एंड सेक्शन इस टाइप का होता है, नहीं होता है ऐसे ट्रायंगुलर सेक्शन होता है ना बिट का एंड सेक्शन, ये बना रहा हूं मैं आपको, ठीक है? ये तो उसकी हो जाएगी डायमीटर, मेरी बात सुनना, ठीक है? अगर गिवन नहीं है तब तो आपको कंपलसरी अप्रोच की वैल्यू ये लेनी है, लेकिन अगर गिवन नहीं है तब तो ये ले लो अल्फा की वैल्यू, और अल्फा की वैल्यू गिवन है और डायमीटर गिवन है, तो देखो ये अल्फा बाय टू है क्या, ये वाला एंगल अल्फा बाय टू है, तो अल्फा बाई टू इक्वल टू क्या आ जाएगा, डी बाई टू अपॉन एक्स। एक्स क्या है, ये है आपके पास कंपल्सरी अप्रोच। तो कंपल्सरी अप्रोच का क्या बोल सकता हूं, तो मैं इसकी डेफिनेशन बोलूं, इट इज अ पेनिट्रेशन ऑफ द ड्रिल इनटू द वर्क पीस आफ्टर द मेजर डायमीटर ऑफ ड्रिल स्टार्ट्स रिमूव द मटीरियल, आफ्टर द मेजर डायमीटर ऑफ ड्रिल स्टार्ट्स टू रिमूव द मटीरियल फ्रॉम द गिवन मटीरियल्स। समझ रहे हो बात को? बिल्कुल। अब आती है से पॉइंट एंगल, पॉइंट एंगल की वैल्यू अगर मैं, पॉइंट एंगल की वैल्यू आती है सर, पॉइंट एंगल की वैल्यू क्या होती है, लेस फॉर सॉफ्ट मटेरियल। पॉइंट एंगल यही तो था आपके पास जो ये एंड था, दिस एंगल इस डायग्राम में देखो, दिस एंगल इज नॉन एज पॉइंट एंगल, ये वाला जो एंगल दिख रहा है आपके पास में, ये वाला एंगल, दिस इज नॉन एज पॉइंट एंगल, ठीक है? अब कुछ कुछ वैल्यूज गिवन है आपके पास कि पॉइंट एंगल का किसके लिए, वुड के लिए होता है 62 80 डिग्री होता है, माइल्ड स्केल के लिए 118 डिग्री, हाई कार्बन स्टील के लिए 120 डिग्री, कार्बाइड्स के लिए 135 टू 150 डिग्री, लेकिन यहाँ एक एक्सेप्शन है भैया, कास्ट आयरन की वैल्यू 116 डिग्री होती है। क्यों होती है? देखो जनरली क्या होता है, जैसे जैसे कार्बन कंटेंट इंक्रीज होगा तो हार्ड होगा, और उसके लिए आपको पॉइंट एंगल की वैल्यू इंक्रीज करनी पड़ेगी। सॉफ्ट के लिए पॉइंट एंगल की वैल्यू कम होती है, जैसे जैसे हार्डनेस इंक्रीज होती जाएगी वर्क पीस की, आपके पास पॉइंट एंगल की वैल्यू
इंक्रीज होती जाएगी, समझ रहे हो बात को। लेकिन कास्ट आयरन की वैल्यू यहाँ कम क्यों आ रही है एज कंपेयर टू एमएस, ठीक है, क्यों आ रही है भैया? ड्यू टू द कंटेंट ऑफ ग्रेफाइट, ग्रेफाइट के कारण इसकी वैल्यू कम आती है। अब आता है स्लो टाइप ऑफ हेलिक्स, ठीक है, स्लो हेलिक्स ड्रिल होती है, एक होती है रेगुलर हेलिक्स ड्रिल होती है, एक होती है आपके पास में फास्ट हेलिक्स ड्रिल। एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि स्लो हेलिक्स ड्रिल के लिए हेलिक्स एंगल क्या होता है, 12 डिग्री टू 22 डिग्री। स्लो हेलिक्स यूज्ड फॉर हार्ड मटेरियल, हार्ड मटेरियल होगा तो उसकी चिप फ्लो कैपेसिटी कम होगी, पहली बात तो ये, ड्रिल स्ट्रेंथ विल बी हायर, दूसरी बात ये, हेलिक्स रेट इज स्लो। ये बात याद रखो, सबसे पहले तो हेलिक्स एंगल की वैल्यू होती है 12 डिग्री टू 22 डिग्री, फिर ये याद रखो कि यूज्ड फॉर हार्ड मटेरियल, और एक और ये याद रख लो कि चिप फ्लो कैपेसिटी कम होती है, ये बात याद रखना। रेगुलर हेलिक्स के लिए हेलिक्स एंगल की वैल्यू होती है 24 टू 32 डिग्री, और इसकी बिल्कुल मिड में जो भी चिप फ्लो कैपेसिटी मिड में रहेगी इन दोनों के, यूज्ड हार्ड मटेरियल कितना हार्ड, इससे तो ज्यादा हार्ड, इससे तो सॉफ्ट रहेगा लेकिन फास्ट से ज्यादा हार्ड रहेगा। फास्ट हेलिक्स के लिए हेलिक्स एंगल की 34 टू 38 डिग्री काफी ज्यादा होती है हेलिक्स एंगल की वैल्यू। अगर हेलिक्स एंगल देखो, ये दिख रहा है आपके पास हेलिक्स एंगल, दिस इज नॉन एज हेलिक्स एंगल, ठीक है, दिस इज नॉन एज हेलिक्स एंगल, समझ रहे हो। और ये फ्लूइड्स, फ्लूइड्स क्या होता है आपके, स्पाइरल जो होते हैं, स्पाइरल फ्लूइड्स किसके लिए यूज में आते हैं भैया, फॉर द इजी रिमूवल ऑफ चिप्स, चिप्स को रिमूव करने के लिए तो फ्लूइड्स यूज में आ रहे हैं। अब जो रिमिंग पढ़ा हुआ ना मैं, रिमिंग के अंदर आपको बताऊंगा फ्लूइड्स का क्या सबसे बड़ा रूल यूज, वहां आपको पता चलेगा फ्लूइड्स का क्या रूल होता है, यूज होता है। अब आती है अपने पास, देखो फास्ट के लिए हेलिक्स एंगल की वैल्यू 34 टू 38 डिग्री होती है, और फास्ट के लिए देखो स्ट्रेंथ काफी लो होती है सर, स्ट्रेंथ विल बी वेरी लो, ये बात ध्यान रखना। हेलिक्स एंगल, हेलिक्स एंगल की बात कर रहा हूं मैं, ना कि पॉइंट एंगल की बात कर रहा हूं, ये याद रखो पहले, ठीक है। और चिप फ्लो कैपेसिटी थोड़ी काफी अच्छी होती है इसकी, क्योंकि हेलिक्स एंगल की वैल्यू कम होती है। अब देखो मेरी बात सुनना, कि जो रेक एंगल की वैल्यू होती है, पॉइंट एंगल इज प्रोपोर्शनल टू रेक एंगल एंड रेक एंगल इज प्रोपोर्शनल टू हेलिक्स एंगल, ये बात याद रख लो। पॉइंट एंगल इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू रेक एंगल एंड रेक एंगल इज प्रोपोर्शनल टू हेलिक्स एंगल, ये भी याद रख लो कि इफ टूल लाइफ टी इज ग्रेटर देन मशीन टाइम देन नंबर ऑफ पार्ट्स प्रोड्यूस विल कैपिटल टी बाय टीएम। टीएम क्या है, मशीनिंग टाइम, टी क्या है, टूल लाइफ। गेट के अंदर, गेट 2020 के अंदर इसके ऊपर बेस्ड के काफी अच्छा क्वेश्चन आया था, उसको हिल गए थे बच्चे करने के लिए। जब क्वेश्चन आंसर डिस्कस करूंगा तब मैं आपको क्वेश्चन भी बताऊंगा, ये बात याद रखना हमेशा, उस टाइम जब भी करूंगा ना याद रखना, मैं उस टाइम पे आपको रिकॉल करवाऊंगा। और इसके ऊपर तो बेस्ड नॉर्मल, ये सारे ऐसे डेटाज है, इसके ऊपर नॉर्मल क्वेश्चन पूछ लेते हैं आपके, अगर 100 क्वेश्चन आएंगे ना तो ठीक है, 30-40 क्वेश्चन तो अपने केवल इन शॉर्ट नोट से आराम से मिलेंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन उठेंगे शॉर्ट नोट्स पे। एट द डेड सेंटर दैट इज चीजल एज, अल्फा मतलब रेक एंगल की वैल्यू मिनिमम होती है, और स्ट्रेंथ यहां पर, दिस इज नॉन एज डेड सेंटर, इस डायग्राम में देखो, ठीक है, डेड सेंटर के ऊपर अल्फा की वैल्यू मिनिमम, तो स्ट्रेंथ की वैल्यू काफी ज्यादा होती है। और टूवर्ड्स आउटर फेरी, जैसे जैसे मैं आउटर फेरी की ओर जाऊंगा मेरे को क्या होगा, अल्फा की वैल्यू इंक्रीज होती है। तो ये एग्जाम में आ जाता है कि भैया डेड सेंटर से मैं अगर आउटर पेरिफेरी की ओर जाऊंगा तो स्ट्रेंथ विल बी डिक्रीजेस, अल्फा विल बी इंक्रीजेस, रैक एंगल विल बी इंक्रीजेस, स्ट्रेंथ विल बी डिक्रीजेस। देखो इन्वर्टेड ड्रिल ऑपरेशन क्या होता है, जहां पर अगर फीड और डेप्थ ऑफ कट अगर ज्यादा है ना, तो मेरे को एक जो ड्रिल होगी उसके अंदर मेरे को एक होल होता है, और इस होल के अंदर क्या होता है, ऑयल पास किया जाता है, दैट इज नोन एज ऑयल होल्ड ड्रिल, और उस ऑपरेशन को बोलते हैं इन्वर्टेड ड्रिल ऑपरेशन, ठीक है। अब देखो मैंने बोला था ना रिमिंग की बात किया था, अब देखो रिमिंग आ चुका है अपने पास में। रिमिंग क्या होता है, जो पहले से प्रीवियसली जो आपने ड्रिल्ड होल है, दिस इज यूज्ड, क्या होता है अपने पास में, प्रीवियसली जो आपने ड्रिल्ड होल है उसको अगर आपको फिनिश करना है या फिर उसकी साइजिंग और फिनिशिंग के लिए, वो यूज में आता है, यूज्ड फॉर साइजिंग फिनिशिंग द फ्रॉम ऑलरेडी ड्रिल्ड होल। बेस्ट एक्यूरेसी होती है इसकी, एक्यूरेसी विल बी बेस्ट। ड्रिल बिट का मटेरियल कौन सा होता है, ड्रिल बिट के दो टाइप के मटेरियल होते हैं, एक HSS और हाई कार्बन स्टील। HSS हाई स्पीड स्टील, नाम पे नहीं जाना है, ये लो स्पीड एप्लीकेशन के लिए यूज में आएगा एज कम्पेयर टू हाई कार्बन स्टील, नाम पे नहीं जाना है। अब आता है दो तीन टाइप के ट्रिमर होते हैं, स्ट्रेट ट्रिमर, राइट हैंड ट्रिमर एंड लेफ्ट हैंड ट्रिमर, स्ट्रेट ट्रिमर, राइट हैंड ट्रिमर, लेफ्ट हैंड ट्रिमर। स्ट्रेट ट्रिमर के लिए क्या होता है, आपके पास हेलिक्स एंगल की वैल्यू जीरो होती है,
स्ट्रेंथ की वैल्यू काफी ज्यादा होती है स्ट्रेट रिमर के लिए, मेरी बात याद रखना। राइट हैंड रिमर होता है यूज फॉर ब्लाइंड होल, इसका मैं बताऊंगा आपको अभी। ब्लाइंड होल के अंदर, ब्लाइंड होल में बता दिया था, ब्लाइंड होल क्या बताया था मैंने आपको, ये देखो ये होता है अपने पास में ब्लाइंड होल, बता रखा आपको। पहला क्या था अपने पास में, ये अपने पास में ब्लाइंड होल, ये है ब्लाइंड होल, ये वाला दिख रहा है ना, ये दिस इज ब्लाइंड होल, जहां पे आपके पास पासिस होगा नहीं, और ये आपके थ्रू होल है। तो ब्लाइंड होल के लिए कौन सा रिमर यूज में आ रहा है आपके पास में, राइट हैंड रिमर यूज में आ रहा है। और वहीं अगर मैं लेफ्ट हैंड के लिए बात करूं तो किसके लिए यूज में आ रहा है, थ्रू होल के लिए और सॉफ्ट और डक्टाइल के लिए। रटना नहीं है, इसके लिए मैं आपको परफेक्ट चीज बताता हूँ क्या होगा। सपोज करो एक ब्लाइंड होल होगा, ब्लाइंड होल है आपके पास में, ये होल आपके, ये होल की आपके पास में, ठीक है, ये ब्लाइंड होल है या नहीं है। इसमें चिप इधर से तो नहीं जा सकती है ना, ब्लाइंड होल में चिप का जाना होगा तो इधर से जाएगी, हमेशा ऊपर से जाएगी चिप, क्योंकि यहां से तो क्लोज है इसका डायग्राम, ये चीज ही क्लोज है ना, गेट ही क्लोज है यहाँ पे ब्लाइंड होल के लिए। मेरी बात सुनो, राइट हैंड रिमर है, राइट हैंड को घुमाओ उसकी उंगलियों को, हमेशा बस ये याद रखो कि रिमिंग के लिए आपके एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रिमर घूमता है। एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आपकी फिंगर को घुमाओ और अपर डायरेक्शन, थंब किधर डायरेक्शन होगा, अपर डायरेक्शन होगा ना, दैट इज द डायरेक्शन फॉर योर फ्लूइड्स, दैट इज द डायरेक्शन फॉर योर चिप्स। तो चिप किस डायरेक्शन में जाएगी, ऊपर डायरेक्शन, और ऊपर किसके लिए जानी चाहिए, ब्लाइंड होल के लिए, मेरी रिस्ट्रिक्शन मुझे ऊपर ही जाने चाहिए। तो राइट हैंड रिमर किसके लिए यूज में आएगा, ब्लाइंड होल के लिए, ठीक है। चिप टूवर्ड्स द बैक ऑफ रिमर, बिल्कुल सर, रिमर देखो ये बैक है तो यहां से चिप ऊपर जाती है, बैक ऑफ रिमर, रटना नहीं है। लेफ्ट हैंड रिमर, लेफ्ट हैंड को घुमाओ एंटी क्लॉकवाइज, लेफ्ट हैंड घुमाओ एंटी क्लॉकवाइज, थंब क्या होगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में जाएगा। अगर मान लो डाउनवर्ड डायरेक्शन में जाएगा तो देखो इसमें तो डाउनवर्ड नहीं जा सकता ना, लेकिन यही अगर थ्रू होल हो गया, थ्रू होल मैंने ऐसे बताया था आपको, थ्रू होल क्या होता है, यही था थ्रू होल, तो इसके अंदर ये थ्रू होल ही है, तो इसमें डायरेक्शन अपने पास चिप नीचे जा सकती है ना, बिल्कुल जा सकती है। तो यहां पे क्या है, चिप टुवर्ड्स द फ्रंट ऑफ रिमर और यूज्ड फॉर थ्रू होल सॉफ्ट और डक्टाइल के लिए, समझ में आ गई बात। कोर ड्रिलिंग क्या होती है कि कास्टिंग के थ्रू मैंने अगर पहले से कोई भी होल बना रखा है, कास्टिंग के थ्रू अगर मैंने पहले से कोई होल बना रखा है तो उसके लिए अगर मुझे फर्दर रिमिंग करनी है, दैट इज नोन एज कोर ड्रिलिंग ऑपरेशन। देखो अब क्या होता है, मेरे पास में ये जो डायग्राम में दिखा रखे, ये मैंने टैपिंग के टूल बता रखे हैं, ये कुछ टैपिंग के टूल है अपने पास में इस टाइप के, क्योंकि देखो इससे क्या होता है, अगर डायग्राम में देख लेता हूँ ना मुझे काफी अच्छी फील आती है, इसलिए मैं हर एक स्लाइड में मैं कोशिश करता हूँ कि आपको एक अच्छे अच्छे डायग्राम दिखाऊं। अब यहाँ पे देखो रिमर बता रखा मैंने, यहाँ पे एब्रेसिव एक्शन के थ्रू होता है रिमिंग, क्या होता है एब्रेसिव, ये एब्रेसिव लगे हुए ना उसके थ्रू ये राउटेड करता रहता है और इसकी सफाई भी करता रहता है और फिनिशिंग भी करता रहता है और इसमें यहाँ पे होल भी कोई साइज भी इंक्रीज करता रहता है। तो इससे क्या होता है, मतलब डायग्राम से अपने को अच्छी फील आती है और पढ़ने में थोड़ा इंटरेस्ट भी रहता है अपने पास में, समझ रहे हो। अब देखो टैपिंग क्या होता है, फॉर प्रोड्यूसिंग इंटरनल थ्रेड, टैपिंग इंटरनल थ्रेड के लिए यूज में आती है, होनिंग बेस्ट इंटरनल सरफेस फिनिश बाय एब्रेसिव एक्शन, 0.01 माइक्रोमीटर तक की आ जाती है इसके लिए अपने को, समझ रहे हो बात को। अब आती है उसे देखो ओपन डाई थ्रेडिंग, फॉर प्रोड्यूसिंग एक्सटर्नल थ्रेडिंग, ओपन डाई थ्रेडिंग इज यूज फॉर प्रोड्यूसिंग एक्सटर्नल थ्रेडिंग, लैपिंग यूज फॉर एक्सटर्नल फिनिश प्रोसेस। देखो ये है आपके पास जो फर्स्ट वाला डायग्राम दिख रहा है आपके पास, ये दिस इज फॉर ओपन डाई थ्रेडिंग, ये दिख रहा है आपको, ये थ्रेडिंग टूल है और ये भी थ्रेडिंग टूल है, इसके अंदर इसको मर्ज करके सपोज करो, ये देखो पाइप का आपने कभी देखा होगा कि आजकल तो इतना नहीं होता है, पहले होता था अपने पास में कि जैसे पाइप फिटिंग करने वाला था, सपोज कोई कंस्ट्रक्शन साइट है वहां पे बाहर की साइड वो लगाता रहता है ऐसी चीज को, कुछ रोटेट करता रहता है उसके ऊपर, तो दैट इज नोन एज ओपन डाई थ्रेडिंग, वही है ओपन डाई थ्रेडिंग, ठीक है। उसको रोटेट करते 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 काफी अच्छे, आजकल तो मैन्युअली, मतलब कि आजकल तो सब कुछ ऑटोमेटिक होने लगे, पहले मैन्युअली करते थे वो लोग, ऐसे ही करते थे। अब बात अपने लैपिंग के लिए, देखो ये एब्रेसिव एक्शन के थ्रू ये रहा, ये अपने पास लैपिंग प्रोसेस है, बिल्कुल परफेक्ट फिनिश मिलती है इससे आपको पास में, ठीक है। अब डबल फ्लूटेड ड्रिल है, ठीक है, उसके लिए जेड इक्वल टू आपके पास में आ जाएगा, जेड क्या है, टीथ पर रिवोल्यूशन। डबल के लिए तो अगर जेड इक्वल टू टू, और यहाँ पे अगर सपोज करो ट्रिपल के लिए आ जाएगा तो जेड इक्वल टू थ्री आ जाएगा। टी एम की वैल्यू होती है, टाइम फॉर मशीनिंग होती है, एल ई अपॉन एफ टी जेड एन। यहां देखो जेड क्या है, टीथ पर रिवोल्यूशन, एफ टी क्या है, फीड पर टूथ, पर टूथ इतनी फीड मिलती है तो मल्टीप्लाई बाय नंबर ऑफ टीथ करना पड़ेगा, और एन तो आरपीएम आपको पता ही है। अब देखो कुछ कुछ मैंने प्रोसेस यहां डाल रखे हैं कि काउंटर बोरिंग, रिमिंग, रिमिंग, टैपिंग, काउंटर बोरिंग, काउंटर सिंकिंग, सेंटर ड्रिलिंग और स्पॉट फेसिंग। देखो रिमिंग मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि यार कि जो पहले से होल है उसकी साइजिंग और फिनिशिंग के लिए यूज में आता है। टैपिंग में क्या होता है आपको, देखो टैपिंग भी मैंने आपको बता रखा है, टैपिंग क्या होता है आपके पास में, जो इंटरनल थ्रेडिंग के लिए यूज में आएगा आपके पास में, बता रखा मैंने आपको। देखो अब आता है काउंटर बोरिंग,
काउंटर बोरिंग में क्या होता है अपने पास में कि एनलार्जमेंट ऑफ ए होल अप टू सर्टेन लिमिट, किसी एक लिमिट तक किसी होल की साइज को इनलार्ज करना, दैट इज नोन एज काउंटर बोरिंग। वहीं अगर काउंटर सिंकिंग की बात आएगी, काउंटर सिंकिंग की बात आएगी, तो यहां पर मैं क्या करूंगा, स्टार्टिंग स्टार्टिंग में एक कॉनिकल शेप का मैं होल क्रिएट कर दूंगा, दैट इज नोन एज काउंटर सिंकिंग। वहीं अगर सेंटर ड्रिलिंग आएगी, तो सेंटर में तो नॉर्मली एक छोटा सा ड्रिल कर दो, दैट इज नोन एज सेंटर ड्रिलिंग। ठीक है, स्पॉट फिशिंग के लिए क्या आता है अपने पास में कि देखो कोई भी अगर बोल्ट मुझे यहाँ पे प्रोड्यूस करना है, बोल्ट अगर डालना है, तो बोल्ट की साइज तो यहाँ से बड़ी होती है ना, तो फॉर द प्रॉपर सीटिंग ऑफ बोल्ट हेड मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे ऊपर की साइड में होल करना पड़ेगा, एक्स्ट्रा होल करना पड़ेगा, तो उसके लिए मैं स्पॉट फेसिंग यूज में लेता हूँ। ठीक है, अब आता है उसे ट्रिपेनिंग। देखो ट्रिपेनिंग क्या होता है, ट्रिपेनिंग में मतलब कि ड्रिलिंग में तो मैं क्या करता हूँ, जैसे सपोज कोई डायग्राम देखना है, ड्रिलिंग अगर मुझे करनी है तो पूरा जो होल दिख रहा है आपको, ये जो राउंड सर्कल दिख रहा है, इसके अंदर का पूरा मटेरियल निकालना पड़ता है। लेकिन ट्रिपेनिंग में क्या करता हूँ, एक कटर होता है, ट्रिपेनिंग कटर, वो क्या करेगा इसको कट कर देगा ऐसे, तो उससे क्या होगा, एज ए डिस्क तो बाहर निकल जाएगा और होल मिल जाएगा मुझे। तो अगर बड़े बड़े लार्ज साइज के होल मुझे करना है, तो उसके लिए मैं ट्रिपेनिंग यूज में लूंगा। समझ गए बात को। सिंगल स्टार्ट के लिए वी इक्वल टू एन मल्टीप्लाई बाय पिच होता है, डबल स्टार्ट के लिए वी इक्वल टू एन मल्टीप्लाई बाय ट्वाइस ऑफ पिच हो जाता है। लार्ज डायमीटर ऑफ होल कैन बी प्रोड्यूस विदाउट ड्रिलिंग ऑपरेशन फॉर द ट्रिपेनिंग। ये कुछ टूल बता रहे क्या मैंने, देखो क्या होता है कि एक्चुअली मजा आता है ऐसे डायग्राम देख के, क्योंकि हम लोग फील आती है ना डायग्राम देख के कि एक्चुअल में कि ऐसा ट्रिपेनिंग टूल होता है अपने पास में। ठीक है, अब आता है उसमें मिलिंग ऑपरेशन। देखो सर, मिलिंग ऑपरेशन के अंदर क्या होता है, ये मैंने यहां पर आपको ये एंड मिल कटर बता रखे हैं इस डायग्राम में, ये एंड मिल कटर एक्चुअली में इस टाइप के होते हैं। मिलिंग के अंदर क्या होता है, मतलब सबसे पहले मैं मिलिंग ऑपरेशन के अंदर आपको एंड मिल कटर के लिए डिस्क्राइब करूंगा। एंड मिल कटर क्या होता है, पहले तो देखो ये वर्टिकल मिलिंग मशीनिंग होती है, पहली बात तो ये। अगर एग्जाम में आपको एंड मिल कटर डिफाइन नहीं करेगा, गेट के अंदर खूब बार करता हूँ, एंड मिल कटर नहीं देता है, लेकिन हाँ वर्टिकल कटर दे देगा या फिर वर्टिकल मशीनिंग दे देगा। और वहां पर देखो तीन टाइप, दो टाइप की चीज आती है, सिमेट्रिक, असिमेट्रिक और फोर स्लॉट मिलिंग। सिमेट्रिक में क्या होता है कि जैसे ये फर्स्ट नंबर का जो डायग्राम दिखा रखा है मैंने, जो फर्स्ट नंबर का जो डायग्राम दिखा रखा ना, दिस इज फॉर सिमेट्रिक मिलिंग मशीन। इसमें क्या होता है कि जो ये डायमीटर है ये बिल्कुल इसके सेंटर के ऊपर जाती है, ये जो एक्सिस है ना, ये एक्सिस सेम रहती है। तो यहां पर देखो कैपिटल डी इसके लिए अप्रोच लेंथ ऑफ अप्रोच की वैल्यू, कंपल्सरी अप्रोच में इसको बोलता हूँ, इसको मैं डिफाइन करूंगा। इसके लिए फॉर्मूला होता है कंपल्सरी अप्रोच का, सिमेट्रिक फेस मिलिंग के लिए हाफ ऑफ ब्रैकेट ऑफ कैपिटल डी माइनस स्क्वायर रूट ऑफ कैपिटल डी स्क्वायर माइनस कैपिटल डब्ल्यू स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज। सुनते रहना ठीक है, जहां डब्ल्यू क्या है, डब्ल्यू आपको पता है विड्थ ऑफ वर्क पीस, डी क्या है डायमीटर ऑफ कटर। ठीक है, ये कंपल्सरी अप्रोच की वैल्यू आएगी। अभी मैं डिफाइन करूंगा कंपल्सरी अप्रोच क्या होती है, एसिमेट्रिक के लिए होती है यही वैल्यू। देखो एसिमेट्रिक में ये यहां से थोड़ा डेविएट हो जाए सेंटर से, तो सेंटर से कितना डेविएट होता है, वाई डेविएट हो गया, तो इसके लिए यहां पे स्क्वायर आई है। ठीक है, ये बात समझ लो, कैपिटल डी माइनस कैपिटल डी स्क्वायर माइनस डब्ल्यू प्लस टू वाई का होल स्क्वायर, ये बात याद रखो। और एक्स ऑफ एसिमेट्रिक इज ग्रेटर देन एक्स ऑफ सिमेट्रिक, कंपल्सरी अप्रोच फॉर एसिमेट्रिक फेस मिलिंग विल बी ग्रेटर देन कंपल्सरी अप्रोच फॉर सिमेट्रिक फेस मिलिंग। ठीक है, कंपल्सरी अप्रोच क्या होता है, देखो एंड मिल कटर के थ्रू अगर मैं इसको करूंगा, तो सपोज करो कि ये कोई कटर है, ये मेरे पास वर्क पीस है और कटर की साइज ये इतनी बड़ी है मेरे पास में, तो देखो स्टार्टिंग में जब कटर ने यहाँ पे टच किया, कटर ने इसको यहाँ पे टच किया, तब तो देखो केवल इतना सा मेटल रिमूव हुआ, फिर जैसे जैसे जब तक यहां से ये पूरी विड्थ को जब इसने कवर किया ना, पूरी विड्थ को इसने कवर कर लिया, दिस इज नॉन एज कंपल्सरी अप्रोच, दिस इज नॉन एज कंपल्सरी अप्रोच। सो इट इज अ डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय एंड मिल कटर आफ्टर विच द टोटल विड्थ ऑफ वर्क पीस विल बी कम अंडर कटर। टोटल विड्थ, पहले यहां पर इतनी सी विड्थ आई थी, फिर इतनी सी आई थी और अल्टीमेटली इतनी आ गई। ठीक है, तो अगर जब तक ये यहां पे इस पहले डायग्राम जब तक ये इतनी बड़ी आ जाती है, दिस इज नॉन एज कंपल्सरी अप्रोच। ठीक है, अब आते हैं, देखो गेट के हिसाब से अगर स्लॉट मिलिंग देते हुए, तो एक्स की वैल्यू होती है डी बाय टू, जहां डी क्या है, डी क्या है डायमीटर ऑफ योर एंड मिल कटर। अब आती है पेरिफेरल मिलिंग कटर। पेरिफेरल मिलिंग क्या होती है, दो टाइप की पेरिफेरल मिलिंग होती है सर, कौन कौन सी होती है, एक तो होती है आपके पास में अप मिलिंग, दूसरी होती है डाउन मिलिंग, या फिर इसको मैं ओरिजेंटल स्पिंडल ओरिजेंटल मिलिंग भी कह देता हूं। उसको क्या बोला था मैंने, वर्टिकल बोला था।
अब आती है देखो, अब की बात करेंगे ऊपर, जो फर्स्ट नंबर का जो डायग्राम दिया हुआ आपके पास है, जो फर्स्ट नंबर का डायग्राम गिवन है ये वाला डायग्राम, दिस इज फॉर अप मिलिंग, दिख रहा होगा आपको पास में। यहाँ क्या होता है, कटिंग टूल और फीड मोशन, वर्क पीस का जो फीड मोशन होता है दैट इज अपोजिट, कटर रोटेट्स अगेंस्ट द डायरेक्शन ऑफ टेबल फीड, बता दिया था मैंने, ठीक है। अब आता अपने पास में चिप की डायरेक्शन होती है, चिप हमेशा मिनिमम टू मैक्सिमम जाएगी, मेरी बात सुनना यहाँ पे, चिप हमेशा मिनिमम टू मैक्सिमम जाएगी और विड्थ ऑफ चिप विल बी इंक्रीजेस इन द डायरेक्शन ऑफ कटिंग, ठीक है। अब आता है अपने पास में देखो कटिंग फोर्स क्या होता है, देखो जो कटिंग होती है ये इसको टू वर्क पीस को अपवर्ड डायरेक्शन के अंदर भेजना चाहेगा, तो इसके लिए हमको प्रॉपर माउंटिंग करनी पड़ेगी, इसके लिए यहाँ कोई बैकलैश इलेमिनेटर की जरूरत नहीं पड़ती है। वहीं अगर मैं डाउन मिलिंग की बात करूंगा तो डाउन मिल में क्या होता है कि फीड और कटिंग दोनों एक दूसरे के सेम डायरेक्शन में होती है। देखो इसको आप एप्टीट्यूड में करते थे ना कि अप डाउन, अप मोशन होता था, डाउन मोशन किसके अंदर, वो अगर मैं वहां पर रिवर के अंदर सोल्व करता था क्वेश्चन, तो एक तो डाउन होता था मोशन, एक अप मोशन होता था, वहां पे सेम यही होता था कि डाउन के अंदर तो मैं दोनों को ऐड कर देता था और अप में दोनों को सब्सट्रैक्ट करता था। तो देखो ऐड करना इट मीन्स दोनों की डायरेक्शन सेम है, ये बात याद रखो। तो डाउन के अंदर तो दोनों एक सेम डायरेक्शन में और अप में दोनों को डिफरेंट अपोजिट डायरेक्शन में। तो डाउन के लिए देखो हमेशा मैक्सिमम टू, देखो पहली बात तो ये हो गई कि दोनों सेम डायरेक्शन में करते हैं, दूसरी बात ये कि मैक्सिमम टू मिनिमम क्या चिप की थिकनेस या चिप की विड्थ होती है। वहीं मेरे को देखो बैकलैश इलिमिनेटर लगाना पड़ेगा यहाँ पर, यहां पर मुझे बैकलैश इलिमिनेटर यूज में लेना पड़ेगा, और मुझे क्या है यहाँ पर किसी भी प्रॉपर माउंटिंग की जरूरत नहीं पड़ेगी इतना मेरे को, ठीक है। अब देखो यहां पर मैंने कुछ एक फॉर्मूला लिख रखे हैं किसके लिए, इसी के लिए पेरिफेरल मिलिंग के लिए, टी एम इक्वस टू ट्वाइस ऑफ एफ एम, ट्वाइस ऑफ एफ एम अपॉन एन जेड स्क्वायर रूट ऑफ कैपिटल स्मॉल डी अपॉन कैपिटल डी। स्मॉल डी क्या है, डेप्थ ऑफ कट, कैपिटल डी क्या आपने पास में डायमीटर ऑफ जो आपके पास में कटर दिया हुआ उसकी, एफ एम क्या है, एफ एम को मैं बोलता हूं टेबल स्पीड, टेबल स्पीड एमएम पर मिनट, ये बताऊंगा मैं क्या होता है आपके पास में, ठीक है। और जेड क्या है, नंबर ऑफ टीथ, एन तो आरपीएम आपको पता ही है, टी एवरेज की वैल्यू टी मिनिमम अपॉन टी मैक्सिमम अपॉन टू, ठीक है। तो टी मैक्सिमम की वैल्यू आपके पास में ये आ जाएगी। वहीं अगर मैं कंपल्सरी अप्रोच की बात करूंगा, जब मैं डिटेल में क्लासेस लूंगा तो सब कुछ बताऊंगा कैसे क्या हुआ था, लेकिन अब बस ये देख लो आपके पास में कि कंपल्सरी अप्रोच की वैल्यू होती है स्मॉल डी मल्टीप्लाई कैपिटल डी अपॉन माइनस स्मॉल डी, स्मॉल डी ब्रैकेट ऑफ कैपिटल डी माइनस स्मॉल डी, बस ये याद रख लो। और एफ एम की वैल्यू, जहां मैंने टेबल फीड बोला था ना, टेबल क्या बोला था, टेबल फीड बताई थी ना आपको, उसकी वैल्यू थी एफ टी जेड एन। एग्जाम के अंदर बहुत फेवरेट क्वेश्चन आए, गेट को अगर कॉम्प्लिकेटेड बनाना है आपको तो यही क्वेश्चन देगा, ना कि आपको सिमेट्रिक देगा। सिमेट्रिक में भी ज्यादा देखो एंड व्हील कटर के अंदर सिमेट्रिक, असिमेट्रिक और स्लॉट मिलिंग, खत्म बात है एंड व्हील कटर की। और यहीं अगर पेरिफेरल मिलिंग की आ गई तो ये आपके टी मैक्स का फॉर्मूला याद रख लो, एक कंपोजिट अप्रोच का स्मॉल डी मल्टीप्लाई बाय कैपिटल डी माइनस स्मॉल डी। यहाँ पर फीड आपके पास में टेबल फीड की वैल्यू याद रखनी है एफ टी जेड एन, ठीक है। फीड पर टूथ, जेड नंबर ऑफ टूथ, आरपीएम एन, टीएम क्या था एल अपॉन एफ एन, यहाँ एल क्या है इक्यू इफेक्टिव लेंथ, एफ एम क्या है टेबल फीड, अगर दे देगा डायरेक्ट दे दो, नहीं तो आपको आपको अगर टेबल फीड नहीं दे रखी है तो आपको कैलकुलेट करो एफ टी जेड एन से, ठीक है। फॉर्म कटिंग टूथ, फॉर्म कटिंग टूथ क्या होता है कि भैया अगर मुझे ये तो एक डायग्राम दिखा रखा मैंने आपको साइड के अंदर, यहाँ पर दिस इज द फॉर्म कटिंग टूथ, अगर मुझे किसी भी टाइप का स्लॉट बनाना है, सपोज करो कि ये इस टाइप का अगर मुझे स्लॉट बनाना है, अब ये कमेंट में आप बताना मुझे कि ये इस टाइप का स्लॉट आपने कहाँ देखा है। लेथ मशीन का मैं एक एग्जाम्पल बता देता हूँ, उसमें देखा होगा, लेकिन ये चीज मुझे बताना कि कहाँ पर देखा आपने ये ऐसा स्लॉट, ठीक है। इसको मैं डोवेटल टाइप का स्लॉट बोलता हूँ। तो फॉर्म कटिंग टूथ की क्या, टूथ कटिंग के अंदर क्या होता है, मैं इस टाइप के स्लॉट का क्रिएशन करता हूँ। देखो ये दिख रहा है इस टाइप का स्लॉट होता है, तो ये इस टाइप के स्लॉटिंग की क्रिएशन हो जाता है अपने से, दिस इज नॉन एज कटिंग स्लॉट। अब आता अपने से इंडेक्सिंग, इंडेक्सिंग के थ्रू क्या होता है, डिसाइडिंग द वर्क पीस इन टू इक्वल, डिवाइडिंग द वर्क पीस इन टू इक्वल पार्ट, डिवाइडिंग द वर्क पीस इन टू इक्वल पार्ट, इट इज अ मेथड ऑफ डिवाइडिंग वर्क पीस इन टू इक्वल नंबर ऑफ डिविजन यूजिंग इंडेक्स प्लेट। एक टाइप की इंडेक्स प्लेट होती है, इस डायग्राम में देख लो, जिसके ऊपर खूब सारे होल होते हैं। देखो ये दिख रहा होगा आपको पास में, ये डॉट डॉट डॉट, तो इसके अंदर खूब सारे होल्स होते हैं। पहली पेरिफेरल के अंदर सपोज करो 20 हुए, तो सेकंड में 16 हो जाएंगे, थर्ड में आपके पास में 14 हो जाएंगे, फोर्थ में 10 हो जाएंगे। तो इस टाइप से ग्रेजुअली डिक्रीजिंग आपके पास इंडेक्स प्लेट के अंदर खूब सारे होल होते हैं।
ठीक है, तो ये किस किस यूज में, इसमें कौन कौन से होते हैं? सीपीडब्ल्यूडी, ये मैंने जुगाड़ लगाया है कि किस टाइप का आपके पास में कौन कौन से कंपोनेंट यूज में आते हैं, एग्जाम में आ सकता है। क्रैंक प्लेट, इंडेक्स प्लेट, वर्क पीस और ड्राइविंग और ड्रिवन गियर। दो टाइप की इंडेक्सिंग होती है, डायरेक्ट इंडेक्सिंग और एक होती है इनडायरेक्ट इंडेक्सिंग। पहले मैं डायरेक्ट इंडेक्सिंग की बात करूंगा, इसमें कौन सा गियर यूज में आता है ये रख लो पहले, तो कौन सा गियर आएगा? बेवल गियर। कौन सा गियर आएगा? बेवल गियर। ठीक है, ये आपके पास इसके अंदर बेवल गियर यूज में आएगा। गियर रेशियो क्या था? 24:1। एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, बेवल गियर कहाँ यूज में आएगा? डायरेक्ट इंडेक्सिंग के अंदर। वॉर्म एंड वॉर्म व्हील अभी बात करेंगे, उसके अंदर यूज में आएगा। गियर रेशियो था 24:1। अब यहाँ गियर रेशियो 24:1 का मतलब क्या है एक्चुअल में? इसका मतलब यह है कि 24 रिवोल्यूशन ऑफ अ क्रैंक विल गिव यू 1 रिवोल्यूशन ऑफ वर्क पीस। अगर क्रैंक आपका 24 रिवोल्यूशन करेगा, देन योर वर्क पीस विल बी गिवन बाय 1, रोटेट बाय 1 रिवोल्यूशन। ठीक है, अब आता है आपके पास ICR, इंडेक्स क्रैंक रेशियो। इंडेक्स क्रैंक रेशियो की वैल्यू होती 24 डिवाइड बाय कैपिटल N। मेरी बात सुनना, ICR होता क्या है एक्चुअल में? रिवोल्यूशंस ऑफ, इट इज द रिवोल्यूशन ऑफ क्रैंक प्रोवाइड्स 1 डिवीजन ऑफ वर्क पीस। मतलब कि सपोज करो कि मुझे वर्क पीस के ऊपर 6 इक्वल डिवीजन, यहां N की वैल्यू क्या है? नंबर ऑफ डिवीजन ऑफ वर्क पीस रिक्वायर्ड। अगर मुझे 6 डिवीजन करने हैं मेरे को किसी भी वर्क पीस के इक्वली 6 डिवीजन करने हैं, तो मुझे यहां इंडेक्स क्रैंक रेशियो क्या रखना पड़ेगा? 24 डिवाइड बाय 6, इट मींस 4 मुझे इंडेक्स क्रैंक रेशियो। इट मींस 4 रिवोल्यूशन ऑफ क्रैंक प्रोवाइड 1 डिवीजन ऑन वर्क पीस। अगर मेरा क्रैंक 4 टाइम रिवोल्यूट करेगा, देन मेरे पास में वर्क पीस के अंदर 1 डिवीजन कंप्लीट हो जाएगा। फिजिकल सिग्निफिकेंस अगर आप समझोगे ना, तो इसके न्यूमेरिकल में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। डिटेल के अंदर बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बात करेंगे हम लोग। अब आता अपने पास सिंपल इंडेक्सिंग। देखो सिंपल इंडेक्सिंग के अंदर कौन सा गियर यूज में आता है आपके पास में? वॉर्म गियर यूज में आता है। गियर रेशियो क्या था? 40:1 होता है। इंडेक्स क्रैंक रेशियो की वैल्यू होती 40 डिवाइड बाय एन। ठीक है, बिल्कुल। अब बाद में आपको यह भी पता है कि ICR क्या होता है अपने पास में, कि एक रिवोल्यूशन के लिए अंदर आपको क्रैंक कितना रोटेट करेगी, दैट इज नोन एज ICR या इंडेक्स क्रैंक रेशियो। अब देखो आपके पास कुछ टाइप के मैंने कटर, एग्जाम में डायरेक्ट आता है कि साइड मिल कटर के अंदर कितने यूज में आता है अपने पास? सिंगल कटर यूज में आता है। ये एक एग्जाम्पल साइड मिल कटर का बता रखा मैंने आपको। साइड मिल कटर के अंदर सिंगल कटर, एक कटर यूज में आएगा। गैंग मिल कटर में देखो, ये आपका एग्जाम्पल गैंग मिल कटर का है, मोर देन 2 कटर होते हैं अपने पास में। स्ट्रेडल मिल कटर के अंदर केवल और केवल ऐसा 2 कटर यूज में आएंगे। सॉ मिलिंग किसके लिए यूज में आती है? नैरो स्लॉट और ग्रूव के लिए यूज में आती है। स्ट्रिंग मिलिंग किसके अंदर आती है? देखो स्ट्रिंग में क्या था, खूब सारे वर्क पीस, ये वर्क पीस 1 है, ये वर्क पीस 2 है, वर्क पीस 3 है, तो इन सबको अगर मैंने स्ट्रेट लाइन के अंदर कर दिया और अब मैं कटर नॉन कटर से सबको एक साथ कट करूंगा, दैट इज नोन एज स्ट्रिंग मिलिंग। तो इसके अंदर क्या होगा? देखो कंपल्सरी अप्रोच मुझे प्रोवाइड करनी पड़ेगी, तो 3L+X। एग्जाम में अभी तक क्वेश्चन आया नहीं, गेट बार के अंदर क्वेश्चन आ सकता है न्यूमेरिकल डायरेक्ट आपको, कि बोल देख के एक वर्ड लिख देगा स्ट्रिंग मिलिंग, तो वहां पे LE इफेक्टिव लेंथ की वैल्यू डिक्रीज हो जाएगी, चेंज हो जाएगी आपके क्वेश्चन। देखो 3 नंबर ऑफ वर्क पीस भी दे देगा तो इफेक्टिव लेंथ की वैल्यू आपको चेंज हो जाएगी। ठीक है, कुछ भी दे सकता, घुमा सकता है, उनको काम ही यही है ना। अब रेसिप्रोकेटिंग मिलिंग के लिए क्या होता है? लोडिंग, अनलोडिंग, परफॉर्म ड्यूरिंग मशीनिंग, वर्क टेबल कैन शिफ्ट 180 डिग्री। ये कुछ कुछ मैंने करेक्टरिस्टिक्स लिख रखी है कि क्योंकि एग्जाम में पिछली बार आए हुए हैं, ये सारी चीजें आपके एग्जाम में आई हुई है, तो उनके लिए मैं आपको एक एज अ मतलब कि यहाँ पे लिख के बता देता कि अगर फर्दर कभी भी आए तो आप उसको भूले नहीं कभी भी। रेसिप्रोकेटिंग मिलिंग में क्या होता है? लोडिंग और अनलोडिंग परफॉर्म ड्यूरिंग मशीनिंग, वर्क टेबल कैन शिफ्ट 180 डिग्री। यूनिवर्सल मिलिंग क्या होती है अपने पास में? कॉम्प्लेक्स कॉम्पोनेंट टूल कैन स्वाइवल। एग्जाम्पल क्या है इसका? 5-axis CNC। देखो बेड टाइप प्लेनर, प्लेनर मैंने बता दिया था, शेपर और प्लेनर में डिफरेंस, मल्टी ओरिजेंटल एंड वर्टिकल स्पीड स्पिंडल्स। अब आते हैं देखो मिलिंग की क्या क्या करेक्टरिस्टिक्स है। लार्ज वाइब्रेशन, इंटरप्टेड कटिंग ऑपरेशन, कॉन्टेक्ट और नॉन टेक्ट कॉन्टेक्ट, क्योंकि बार बार पहले कॉन्टेक्ट फिर नॉन कॉन्टेक्ट, कॉन्टेक्ट नॉन कॉन्टेक्ट, तो इंटरप्टेड कटिंग ऑपरेशन होता है उसके थ्रू वाइब्रेशन भी लार्ज मिलते हैं आपके। सरफेस फिनिश काफी पुअर मिलती है। एक्सियल रैक रिड्यूसेस शॉक इम्पैक्ट। देखो इसके लिए हम लोग डिटेल में बात करेंगे, लेकिन देखो अभी पेशेंस रखना पड़ेगा, हमारी जो शॉर्ट नोट्स की क्लास है ना, इसको मैं शॉर्ट ही रखना चाहता हूँ, इसको मैं डिटेल वाली नहीं बनाना चाहता हूँ। तो ये क्या है कि आपके एग्जाम से पहले बस के लिए एक बार आप इसको देख लो, ताकि एग्जाम में आपको रिकॉल हो जाए कि यार कि सर अगर ये चीजें आती है तो ये चीजों में एग्जाम, किसी भी चाहे बार का पेपर दो, इसरो का पेपर दो या गेट का पेपर दो,
कोई सा भी पीएसयू का पेपर दो तो उसके लिए आपको हमेशा, अगर एक बार आपको क्योंकि शॉर्ट नोट्स है ना ये, तो इसको एक बार सुन लो तो अच्छे से परफेक्ट आपके लिए वो चीज़ रहेगी। थैंक यू। एंड इन सेकेंड क्लास के अंदर अब हम लोग बात करेंगे ग्राइंडिंग की, फिर उसके बाद में हम लोग ग्राइंडिंग, ग्रैंड स्ट्रक्चर, इनकी सबकी बात करेंगे, फिर उसके बाद शेपिंग, जिग्स एंड फिक्सचर की, फिर लास्ट में नॉन ट्रेडिशनल मेथड्स की बात करेंगे हम लोग। ठीक है, थैंक यू।